बगीचा रंगों का मेला सा लग रहा था। लाल गुड़हल के फूल हवा में हिल रहे थे, पीले सूरजमुखी आसमान की तरफ देख रहे थे। बारिश से धुले हुए पत्ते सुबह की रोशनी में चमक रहे थे। बगीचे में एक अजीब सी शांति थी, जैसे दुनिया की सारी परेशानियों से दूर। रंग बिरंगे तितलियां फूलों पर मंडरा रहे थे। एक छोटा सा खरगोश अपनी नाक हिलाते हुए धीरे से बाहर आया। बगीचा जाग रहा था, जैसे जिंदगी अपनी रोज की नई शुरुआत कर रही हो। जल्द ही एक प्यारे मेहमान के आने से ये शांति और कहुशी में बदलने वाली थी। पहली बारिश की बूंदें धीरे से गिरी, जैसे आसमान से कोई फुसफुसा रहा हो। ये बूंदें एक नई शुरुआत का संकेत थीं, एक नई ताजगी का एहसास। वो प्यासी पत्तियों पर गिरी और उनकी चमक बढ़ा दी। हर पत्ती पर गिरती बूंदें मानो एक नई जान डाल रही थी। मिट्टी और चमेली की खुशबू से भरी हवा में बारिश की मधुर आवाज गूंज उठी। हर बूंद के साथ मिट्टी की सौंधी महक और भी गहरी हो गई। टिप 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 टिप, एक सुकून देने वाली आवाज जो दिल को शांत कर दे। ये आवाज मानो एक लोरी की तरह थी, जो मन को शांति प्रदान कर रही थी। दूर से बारिश की आवाज छतों पर एक धीमी स्टेडी ड्रमिंग की तरह सुनाई दे रही थी। यह आवाज एक रिदम में थी, जो दिल को सुकून दे रही थी। आसमान जो पहले नीला था, अब हल्के भूरे रंग में बदल गया था। बादल और बारिश की उम्मीद से भरे हुए थे। ये बदलाव एक नई कहानी की शुरुआत का संकेत था। ये एक हल्की बारिश थी, एक ताजा फुहार जो प्यासे बगीचे में जान फूंक रही थी। हर बूंद के साथ बगीचे की हरियाली और भी निखर रही थी। चिड़िया अचानक आई बारिश से बचने के लिए उड़ने लगी। बारिश की बूंदें उनके पंखों पर गिर रही थीं और वे तेजी से आसमान में ऊपर उठने लगीं। छोटी छोटी चिड़ियों का एक झुंड चहचहाते हुए आसमान में उड़ गया। उनके छोटे छोटे शरीर धूसर बादलों के सामने दिखाई दे रहे थे। वे एक साथ उड़ते हुए एक सुंदर नृत्य की तरह लग रहे थे। एक कौवा एक शाखा पर बैठा अपने गीले पंखों को झटकता हुआ और जोर से कांव कांव करता हुआ, जैसे अचानक हुए मौसम के बदलाव पर कमेंट कर रहा हो। उसकी आवाज बारिश की ध्वनि में मिलकर एक अनोखा संगीत बना रही थी। पत्तों की छतरी से ढकी एक शाखा पर एक बुलबुल ने अपने पंखों को झटकते हुए एक प्यारा मधुर गीत गाया। उसकी मधुर आवाज बारिश की बूंदों के साथ मिलकर एक अद्भुत समा बांध रही थी। ये बारिश का शुक्रिया अदा करने वाला गीत था, जीवनदायिनी बारिश का जश्न था। हर बूंद के साथ उसका गीत और भी मधुर होता जा रहा था। बारिश प्रकृति के इस संगीत कार्यक्रम में एक कंडक्टर की तरह थी, जो हर प्राणी से एक अलग तरह का संगीत निकालती थी। हर बूंद, हर पत्ता और हर प्राणी इस संगीत में अपना योगदान दे रहे थे। सेक्शन 4, बारिश में बच्चों की हंसी। बच्चे खुशी से चमकते चेहरे लिए बारिश का स्वागत करने के लिए बाहर भागे। उनकी आंखों में चमक और दिलों में उमंग थी, जैसे बारिश उनके लिए कोई जादू लेकर आई हो। वे हंसे और पडल्स में छपाके मारे। उनके रंग बिरंगे रेनकोट धूसर दिन के विपरीत एक खुशनुमा माहौल बना रहे थे। हर छपाके के साथ उनकी हंसी और भी जोर से गूंज उठती। उल्लास के साथ वे घूमे और नाचे। उनकी हंसी बगीचे में गूंज उठी, उतनी ही पवित्र और मासूम जितनी बारिश की बूंदें। बारिश की हर बूंद उनके चेहरे पर मुस्कान लेकर आती। एक एक करके और बच्चे अपने घरों से बाहर निकले। बारिश की इरेजिस्टिबल कॉल ने उन्हें बाहर निकाला। जैसे जैसे बच्चे बाहर आते गए, उनकी हंसी और भी बढ़ती गई। वे पडल्स में छपाके मारते रहे। उनकी हंसी चिड़ियों के चहचहाने और पत्तों की सरसराहट के साथ मिल गई। यह एक ऐसा दृश्य था जो दिल को छू लेने वाला था। बारिश, शुद्ध अनअडल्टरेटेड खुशी के लिए एक कैटलिस्ट, ने बगीचे को आश्चर्य के खेल के मैदान में बदल दिया। हर कोने में बच्चों की हंसी और खुशी की गूंज सुनाई दे रही थी। सेक्शन 5, बगीचे की शांति। जैसे ही बारिश थमी, बगीचे में शांति छा गई। हवा साफ धुली हुई, मीठी और ताजी थी। पत्ते अब धुलकर साफ हो गए थे, एक जीवंत हरे रंग से चमक रहे थे। फूल जिनकी पंखुड़ियों पर चमकदार बारिश की बूंदें सजी थीं, नए जीवन के साथ चमकते हुए प्रतीत हो रहे थे। बारिश से सराबोर बगीचा शांति का सैंक्चुअरी था।
यह एक रिमाइंडर था कि हमारे व्यस्त जीवन के बीच भी हमेशा छोटी छोटी चीजों में सुंदरता पाई जा सकती है। बारिश की कोमल फुहार, बच्चों की हंसी, प्रकृति की शांत सिम्फनी।